हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ फिटनेस से रिलेटेड एक सीरीज जिसका नाम होगा रीबिल्ड योरसेल्फ अगेन। और मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर जो कल वीडियो अपलोड किया था वो वीडियो भी इस जर्नी का एक हिस्सा होगा, क्योंकि मैंने कल से ही एक्सरसाइज स्टार्ट किया है और आज है डे सेकेंड। और ये सीरीज जो है इसको मैं कंटिन्यू करूँगा अगले 90 दिनों तक, क्योंकि अगर आप अपने शरीर के ऊपर काम करते हो तो ये जो है टाइम मांगता है। ये कोई 100 मीटर का रेस नहीं है, ये एक तरीके से समझ लो कि मैराथन है। इसमें चाहिए कंसिस्टेंसी, और कंसिस्टेंसी के साथ में चाहिए एक प्रॉपर रूटीन। बिना आप कोई एक रूटीन फॉलो किए थोड़ा मुश्किल है कि आपका जो रिजल्ट है आपकी बॉडी पर दिखे। तो इसमें आपका सोने से लेकर खाने तक हर एक चीज़ें जो हैं वो एक रूटीन में होनी चाहिए। आपको उस हिसाब से चलना पड़ेगा, आप क्या खा रहे हो, कब खा रहे हो, कितना खा रहे हो, ये सब भी इसमें मैटर करता है मेरे हिसाब से। बाकी सबकी बॉडी अलग अलग होती है और सबका स्ट्रेंथ अलग अलग होता है। उस हिसाब से सभी का जो एक डाइट प्लान होता है, एक एक्सरसाइज का सेटअप होता है, वो सब अलग अलग होता है। और मैं यही कहूँगा सभी लोगों से कि आप वर्कआउट करते हो, आप जिम जाते हो, तो आप किसी दूसरे को देखकर उससे कंपेयर मत करो, क्योंकि उसका जो स्ट्रेंथ है, उसकी जो बॉडी है वो अलग है और आपकी बॉडी अलग है। तो आप अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग चीज़ों को करें। और डाइट जो है वो मेन रोल प्ले करता है इसमें। ये समझ लो कि 80-20 प्रिंसिपल इसमें काम करता है। और डाइट भी सबका अलग अलग होता है, क्योंकि सबका डाइजेशन सिस्टम अलग होता है, सबका खाने का टाइम अलग होता है, किसी को कुछ पसंद होता है, किसी को कुछ पसंद होता है। तो ये सब चीज़ें मैटर करती हैं। तो आप दूसरे को देख के कभी कंपेयर मत करिए। अगर आप एक्सरसाइज करते हैं या आप जिम जाते हैं, अपने बॉडी के अकॉर्डिंग ही चीज़ों को करें, दूसरे को देख के मत करें। तो मैं अपने पे आता हूँ कि मैं अभी जो है, क्योंकि टाइम ज़्यादा हो चुका है मुझे एक्सरसाइज छोड़े हुए, तो मैं आने वाले 15 से 20 दिनों तक पहले अपने बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी पर काम करूँगा, जिसमें थोड़ा योगा भी होगा और थोड़ा नॉर्मल एक्सरसाइज भी होगा। उसके बाद में जो मेन मैं ट्रेनिंग वो करीब 20 दिन के बाद ही चालू करूँगा। अभी जो है ये समझ लीजिए वार्म अप के तरीके से, क्योंकि अभी बॉडी में स्ट्रेंथ नहीं है उतना कि उस तरीके से चीज़ों को परफॉर्म कर सकूँ। तो देर न करते हुए मैं अपनी एक्सरसाइज स्टार्ट करता हूँ। बने रहिए आप लोग वीडियो में।